दोस्तों चाइना वालों ने क्या गजब का दिमाग लगाया है। ये काम करके ये लोग लाखों रुपए घर बैठे कमाते हैं। सबसे पहले ये बंदा एक लकड़ी के कट्टे को लेता है और उसे आरी ब्लेड से चालू करके चारों तरफ से काटना शुरू कर देता है। धीरे धीरे वह करके चारों तरफ से ऐसी कटिंग कर देता है। देखते ही देखते ये बंदा ऐसी चीज बना देगा कि आप लोग इस चीज का अंदाजा भी नहीं लगा पाओगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप प्रभु श्री राम के भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में जय श्री राम लिखना मत भूलिएगा। दोस्तों ये बंदा देखते ही देखते कटिंग करते करते एक इतना सुंदर सा हिरन बना देता है कि जिसके आप लोग कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। तो ये लोग ऐसे हिरन बना करके मार्केट में लाखों रुपए में बेचते हैं। इस तरीके से ये चाइना वाले लाखों रुपए कमा लेते हैं। लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।